तक मैच चल रहा था, अब ड्रामेटिक मैच चलेगा. लेट द ड्रामा बिगिन. 160 टू चेज, आउटवॉक इंडियाज ओपनर. इनसाइड एज, सॉफ्ट हैंड से खुशी का ठिकाना नहीं. नसीम क्या कह रहे हैं, जी हाँ मैंने कर दिखाया. Jubilation in the Pakistan camp. Rohit Sharma doesn't like it. All of India doesn't like it. That mix-up's gonna hurt. India are 31 for 4 with Akshar Patel's wicket. 6.1, 37 balls ke baad ye moment, 31 for 4. Sabke man mein obviously ek baat aayi, phir se. You know, you can't see in the rearview mirror and drive, but aapke samne ho raha hai. And you know MCGA, you know, this is not one of those grounds ki yaar yahan pe na partnership lag gayi, cover up ho jayega. So almost jab jab wicket gir rahi thi, at the end, how was your brain reacting to now what? Scoreboard ko dekh ke and batting lineup ko dekh ke. Yaar, batting lineup ko dekh ke to aap hamesha sochte hain ki yaar ab kaun bacha hai? You know, how many guys are left? So I felt like, achha, Hardik hai. Dinesh, coming off very good form, and you know Ash can strike a ball. I was like, "Theek hai, maybe one partnership and things will start getting a bit clearer." Obviously, aap finish line ko nahi dekhte hain samay pe, because wo dekhna bahut mushkil hai. So the immediate plan that takes place is agle 7-8 over mein kya karna hai, aur ek achhi partnership banani padegi 7-7.5 ki run rate ke saath. आप इतना पीछे भी नहीं जा सकते गेम में कि एंड में कवर अप करने का टाइम ही ना मिले, क्योंकि एज यू सेड एमसीजी पे खेल रहे हैं और जैसी बॉलिंग है फास्ट बॉलर डालेंगे एंड में, बॉल पटकेंगे, यू नो स्लोअर बॉल डालेंगे, बाउंसर्स डालेंगे, तो मुश्किल होगा क्लियर करना. इतना आसान नहीं होगा जैसे हम कहीं और खेल सकते हैं कि पैर रखा सामने और मारने को देखा, बिकॉज द बाउंस कैन सरप्राइज यू, और उस रात हो रहा था बाउंस ज़्यादा. तो बस इमीडिएट जो नेक्स्ट प्लान था वो यही था कि यार यहाँ से बिल्ड कैसे करेंगे. You know, we ride the emotions. लेकिन जब आप कॉम्बॉक्स में, you have to say जो opposition better कर रही है, लेकिन एक थोड़ा होता है ना, जैसे बोलते हैं कि दिल थोड़ा बैठ सा रहता है. So हमारा stint खत्म हो रहा था. And I think मैं, इरफान और रवि भाई थे. And रवि भाई was going to rush. So like, how do you still have to? We are the eternal optimist. So we will get into that moment. And your partner is. Words, I think, मैंने उसको बोले थे, let's build a partnership. Said, yeah, let's do it. तो मतलब एक optimism था कि यार match को लंबा लेके जाने की जरूरत है यहाँ से. Obviously, आप finish line, as I said, अभी नहीं देख सकते, लेकिन एक ही conversation regularly हो रही थी कि Hardik was only mentioning one thing, कि we'll keep rotating strike and keep looking for the odd boundary in between. And then I told him they will panic at some stage. Now it is upon our skill and responsibility, और जो भी आप बोल लो कि वो stage तक कैसे पहुंचना है जहां पे they panic and we are still in there. On the next chapter of the Diwali miracle. मैं हमेशा इन चीजों को देखता हूँ very keenly कि कब ऐसा moment आता है जहां लोग argue करने लगते हैं field में, जहां दो run हो गए तो frustration दिखती है bowler में, keeper में, captain में, and that is the time I usually try to capitalize. ये बहुत इंपॉर्टेंट बाउंड्री बनी है, विराट
दिस इज द मोमेंट जब हमें प्रेस करना था और दो चौके आ गए दो बॉल में, सो वी आर ऑन द राइट लाइन. अभी थोड़ा शिफ्ट हो रहा है. इंडिया के इस पॉइंट पे जीतने के चांसेस वर 3.1. आई वांटेड टू हिट दोस टू सिक्सेस. कम ऑन चीक्स, यू हैव टू हिट टू सिक्सेस. Even if I dreamt about something like this, मैं इतना उसको perfect नहीं बना सकता था. When I spoke to Anushka as well the next day, she said the same thing. Everyone's, you don't know how much happiness you've given to everyone. Everyone's just going crazy on Diwali and people are just so happy. सबकी एक थीम हमेशा रही है that you said कि जिस दिन मैच होता है, मैं जब उठता हूँ मेरा सिर्फ एक गोल है कि इंडिया को जिताना है. लेकिन ये मैच सिर्फ एक आम मैच था नहीं. 1,00,000 से ज्यादा लोग एमसीजी पे होंगे. दिस वाजंट जस्ट अनदर गेम. जितने भी प्रेप थे वो रात ना थोड़ी सी बेचैनी रहती है. क्या विराट कोहली इंसान है? 22nd की रात कैसी गुजरी यार? वेरी ऑनेस्टली अगर मैं जिस तरीके के फेज के बाद मैंने वापस खेलना शुरू किया, अगर मैं उस फेज से बाहर निकल के नहीं आता इस गेम में, तो I can say that I would have felt exactly like what you're saying. But the fact that main jab Asia Cup khelne aaya tha wapas and jis space mein main tha, jis bubble mein aap bol sakte hain main tha, wo ek bahut hi content se bhara hua space tha. Matlab ki mujhe koi desperation nahi thi kisi bhi tarike ki, to mujhe pehle ki tarah ghabrahat nahi feel hui. Mujhe sirf ye khushi thi ki main itne bade occasion mein दोबारा पार्टिसिपेट करने का मुझे मौका मिल रहा है. और मुझे बहुत चीज़ें याद आई. बीच में कोविड हुआ था, फैंस नहीं थे स्टेडियम में, बहुत सारी चीज़ें मुझे फील हुई मैच से एक दिन पहले कि ये कितनी बड़ी एक यू नो अपॉर्चुनिटी, ब्लेसिंग, आप कुछ भी बोल सकते हो, सबके लिए है, ना सिर्फ प्लेयर्स के लिए बट फैंस के लिए भी. जो ये मोमेंट्स हैं, जो ये मेमरीज हैं, वो तभी क्रिएट हो सकती हैं जब ऐसा माहौल हो. और माहौल बनता है प्लेयर्स से, ऐसे तरीके की गेम से, और सबसे ज़रूरी फैंस के आने से स्टेडियम में. अगर उस दिन 90,000 लोग नहीं होते तो इसकी कोई सिग्निफिकेंस नहीं होती मेरे हिसाब से, क्योंकि लोगों की एनर्जी से ही ये गेम मोर देन अ गेम बन जाती है. मेरा दिन मैच से पहले तो बहुत नॉर्मल दिन था. मैंने आई थिंक इट वॉज़ ऑप्शनल प्रैक्टिस सेशन और मैं नहीं गया था. उससे एक दिन पहले मैंने प्रैक्टिस अपनी ख़त्म कर ली थी. तो मेरा ये प्रेपरेशन परस्पेक्टिव से बहुत क्लियर था मैं कि आई जस्ट वॉन्ट बी अवे फ्रॉम द गेम. ऑल्सो बिकॉज मैच के 3 दिन पहले तक माहौल अलग था होटल में, और जैसे मैच क्लोज आया तो जितने लोग आ गए वहाँ पे और थिंग्स बिकेम वेरी हेक्टिक. सो आई ट्राई टू स्टे इन एंड जस्ट स्टे इन माई स्पेस. नहीं तो यू नो कॉन्स्टेंट आपको वो चीज़ यू नो फीडबैक मिलता रहे कि जीतना है, करना है, ये वो. बारिश की भी अनसर्टिनिटी थी, आपको याद होगा. इट वॉज शोइंग 90% the whole time till the night before the game. मेरे को कभी ऐसा नहीं लगा कि मैच नहीं होगा, to be very honest with you. मुझे लगा था ठीक है अगर थोड़ा छोटा मैच हो जाए वो possibility है, but ऐसा नहीं हो सकता कि मैच ना हो. मुझे I don't know, I had a strange feeling about this. I'll